ਮਾਨਵਤਾ ਮੰਦਰ ਦਾ ਮੁੱਖ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੈ ਮਨੁੱਖ ਬਣੋ। ਇਹ ਧਰਮ ਸੱਚਾਈ, ਇਮਾਨਦਾਰੀ, ਨੇਕਨੀਅਤ ਅਤੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦਾ ਸੰਦੇਸ਼ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਜੋ ਵਿਅਕਤੀ ਆਪਣਾ ਇਹ ਲੋਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਪਰਲੋਕ ਵੀ ਸੁਖਾਵਾਂ ਬਣਾ ਲਵੇ। ਮੈਂ ਮਾਨਵਤਾ ਮੰਦਰ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਵੱਲੋਂ ਤੇ ਫਕੀਰ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਚੈਰੀਟੇਬਲ ਟਰੱਸਟ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਵੱਲੋਂ ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ 54ਵੇਂ ਇਸ ਸਮਾਰੋਹ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਸਤਸੰਗੀ ਇੱਥੇ ਆਏ ਆ, ਆਚਾਰਜਗਨ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਰਦਿਕ ਅਭਿਨੰਦਨ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਮਹਾਰਾਜ ਸ਼੍ਰੀ ਪਰਮਦਿਆਲ ਜੀ, ਪੰਡਿਤ ਫਕੀਰ ਚੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਪਰੰਪਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਮੰਦਰ ਅੱਜ ਵੀ ਅੱਗੇ ਲਿਜਾ ਰਿਹਾ ਆ। ਆਏ ਹੋਏ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਤਸੰਗੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਕੀਰ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਚੈਰੀਟੇਬਲ ਟਰੱਸਟ ਵੱਲੋਂ ਹਾਰਦਿਕ ਅਭਿਨੰਦਨ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। 13 ਅਪ੍ਰੈਲ 2017 ਨੂੰ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਦਿਹਾੜਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਮਾਨਵਤਾ ਮੰਦਰ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸਾਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੜੇ ਉਤਸ਼ਾਹ ਤੇ ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਝੰਡੇ ਦੀ ਰਸਮ ਅਦਾ ਕਰਕੇ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਹ ਝੰਡਾ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰੀ ਮਨੁੱਖ ਜਾਤੀ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਭੇਦਭਾਵ ਭੁਲਾ ਕੇ ਇਸ ਝੰਡੇ ਥੱਲੇ ਇੱਕਜੁੱਟ ਹੋ ਕੇ ਨੇਕਨਾਮੀ ਅਤੇ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਬਤੀਤ ਕਰੇ। ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਵੋ ਜੋ ਨਾਮ ਹੈ ਵੋ ਆਪ ਸਭ ਕੇਂਦਰ ਹੈ ਔਰ ਸਮਝ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਆਈ ਔਰ ਇਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਆਈ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਸਹੀ ਸਮਝ ਆਈ ਕਿ ਵੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਿਸਕੀ ਤਲਾਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮਨੁੱਖ ਸੇ ਤੀਰਥੋਂ ਜਾਤਾ, ਮੰਦਰੋਂ ਮੇਂ ਜਾਤਾ, ਗੁਰਦੁਆਰੋਂ ਮੇਂ ਜਾਤਾ, ਮਸਜਿਦੋਂ ਜਾਤਾ, ਵੋ ਤੋ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਤੋ ਕਿਆ ਕਿਆ ਸਮਝਾਉਂ ਅਭੀ ਕੈਸੇ ਛਾੜ ਕਰ ਸਤੰਗ ਦੇ ਰਹਾ ਹੂੰ। ਆਪ ਮੈਂ ਜਿਸ ਕੋ ਦੇਖਤਾ ਹੂੰ ਵੋ ਜੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਊਚਾ ਚਾਂਦ ਸੂਰ ਤਾਰੇ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਿਰੇ ਉਸਕੋ ਆਪ ਮੈਂ ਦੇਖਤਾ ਹੂੰ, ਅਗਰ ਈਸ਼ਵਰ ਕਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪ ਮੈਂ ਹੈ। ਆਈ ਨੇ ਬਾਤ ਤੋ ਸਭ ਨੇ ਕਹੀ ਹੈ, ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਪੜ੍ਹਲੇ ਸੀ, ਮੈਂ ਜੋ ਨਗੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੂੰ ਐਸੇ ਨਹੀਂ ਕਹੀ, ਪੰਡਿਤ ਫਕੀਰ ਚੰਦ ਜੀ ਨੇ ਕਹੀ ਆ ਬਾਤ ਕਿ ਆਪ ਕੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸਮਝਤਾ ਹੂੰ, ਆਪ ਮੈਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ ਔਰ ਆਪਕੋ ਇਸਕਾ ਖਿਆਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਆਪਕੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਵੋ, ਆਪ ਸਭ ਕੇ ਸਰ ਬੇਟੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਸਭ ਕੇ ਅੰਦਰ ਈਸ਼ਵਰ ਹੈ ਔਰ ਇਤਨੀ ਸ਼ਕਤੀ ਹੈ ਆਪਕੇ ਵਿਚਾਰ ਮੇਂ ਜਿਸਕਾ ਕੋਈ ਹਿਸਾਬ ਨਹੀਂ। ਬਾਤ ਹੈ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਨੇ ਕੀ, ਅਗਰ ਹਮਾਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਤੋ ਵੋ ਹਮੇ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਅਗਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੋ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਹਮ ਯਹਾਂ ਪਰ ਗਏ, ਕਹੀਂ ਪਰ ਵੀ ਹੈ, ਹਮ ਯੇ ਮਾਨੇ ਕਿ ਗੁਰੂ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਨਾ ਕੇਵਲ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਹੈ, ਆਗਰੇ ਹੈ, ਹਰਿਦੁਆਰ ਹੈ ਜਾਂ ਕਹੀਂ ਔਰ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਤੋ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਹੈ, ਤਾਲੀਮ ਤੋ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਹੈ, ਸ਼ਿਕਸ਼ਾ ਤੋ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਹੈ, ਵੋ ਤੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅੰਗ ਸੰਗ ਰਹਿਤੇ ਹੈ, ਵੋ ਤੋ ਕਹੀਂ ਜਾਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਦੂਸਰੀ ਬਾਤ ਯੇ ਸਹਿਨਸ਼ੀਲਤਾ ਹੈ, ਸਹਿਨਸ਼ੀਲਤਾ ਜਬ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਮੇਂ ਅਭੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਯੇ ਗੱਦੀ ਜੋ ਹੈ ਸੱਚਾਈ ਕੀ ਹੈ, ਯਹਾਂ ਪਰ ਸਬਜ ਬਾਗ ਵਿਖਾਣੇ ਵਿਕਲੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਮੇਂ ਨਹੀਂ। ਏਕ ਸਾਲ ਮੇਂ ਕਿਆ ਅਨੁਭਵ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ ਸੋਚੀਏ, ਅਭੀ ਤੋ ਮੈਂ ਖੇਲ ਰਿਹਾ ਹੂੰ, ਘੁੰਮ ਰਿਹਾ ਹੂੰ, ਭਾਗ ਰਿਹਾ ਹੂੰ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਤ ਹੈ ਸਹਿਨਸ਼ੀਲਤਾ ਕੀ। ਜਬ ਤੱਕ ਹਮ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰੋਂ ਮੇਂ ਸਹਿਨਸ਼ੀਲਤਾ ਕਾ ਜੋ ਗਹਿਣਾ ਹੈ ਉਸਕੋ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਮੇਂ ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਕਰਤੇ, ਤਬ ਤੱਕ ਬਾਤ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਬਨਤੀ ਨਹੀਂ। ਜਿਸਕੋ ਗੁਰੂ ਜੋ ਹੈ ਵੋ ਮਿਲ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਜਿਸਕੋ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਣੀ ਪਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਜੋ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਤ ਕੋ ਮਾਨਤਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਾਤ ਕੋ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਮੇਂ ਲਾਗੂ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਐਸਾ ਪ੍ਰਣ ਕਰ ਲੇਤਾ ਹੈ, ਉਸ ਪਰ ਕਿਰਪਾ ਜੋ ਹੈ ਹੋਣੇ ਕੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੈ। ਇਸੀ ਕੋ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਆ ਫਕੀਰ ਨੇ, ਐ ਮਾਨਵ ਜਬ ਤੱਕ ਤੂੰ ਮਨ ਕੇ ਦੇਸ਼ ਕੇ ਭੀਤਰ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਮਨ ਜੋ ਵੀ ਪ੍ਰਤੀਬਿੰਬ ਬਣਾਤਾ ਹੈ, ਕਲਪਨਾਏ ਕਰਤਾ ਹੈ, ਹਮ ਆਪਣੇ ਮਨ ਕੋ ਗਲਤ ਪਹਿਚਾਨ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ, ਇਸੀ ਲਈ ਤੋ ਮਨ ਸ਼ਾਂਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮਨ ਸ਼ਾਂਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਪਹਿਚਾਨ ਹੀ ਗਲਤ ਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਮ ਤੋ ਸਰੀਰ ਮਾਨਤੇ ਹੈ, ਸਰੀਰ ਮਾਨਤੇ ਹੈ, ਸਰੀਰ ਸੇ ਵਸਤਰ ਜੈਸੇ ਧਾਰਨ ਕਰਤੇ, ਉਨ ਵਸਤਰੋਂ ਕਾ ਰੰਗ ਮਾਨਤੇ ਹੈ। ਫਕੀਰ ਨੇ ਇਸ ਪਹਿਚਾਨ ਕੋ ਮਿਟਾਇਆ, ਅਗਰ ਸਰੀਰ ਮਾਨੋਗੇ, ਗਲਤ ਪਹਿਚਾਨ ਦੋਗੇ ਮਨ ਕੋ, ਤੋ ਮਨ ਸ਼ਾਂਤ ਕੈਸੇ ਹੋਗਾ।
तुम गलत खाना खा लेते हो, खराब खाना खाया आपने, बीमारी आ गई, लक्षण सामने आ गया, आप ठीक कैसे हो गए? स्वाभाविक है हमारी अशांति आ जानी। इस शरीर के ऊपर हमारा नियंत्रण ही नहीं है। फकीर ने कहा पहले अपने आप को जानो, शरीर पहले अपने आप को, ब्रह्मचर्या का पालन करो। यदि शरीर के ऊपर नियंत्रण ही नहीं है तो शांत कैसे होंगे, शांति कैसे मिलेगी? बड़ा कठिन है शांत होना। मैं कौन हूं और क्या हूं इतना मुझे बता दो, भटका हूं जिस मेरा हसे वैरास्ता बता दो, मैं कौन हूँ और क्या हूँ। आगरे भी गया, ब्यास भी गया, और कितने भी मेरे सवाल का जवाब नहीं मिलया। 18 साल की उम्र सी, और बाबा जी ने कृपा की मैनू अपने दरबार च बुला लिया और पहले दिन ही मेरे सवाल का जवाब दे दिया। और वो क्या है वो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। क्यों भटकते हो? दुनिया कहती है भगवान तुम्हारे में है। अरे भगवान नहीं, भगवान की अंश तुम्हारे में है। अगर भगवान तुम में होता तो इतना अत्याचार क्यों होता? उसकी अंश है। वो अंश क्या है? जो मेरे दाता परमदयाल जी ने मुझे ज्ञान दिया, अनुभव दिया, समझाया और कहा बच्चा तुम्हें मैंने हकीकत सच्चाई और असलियत बता दी गई है, तो वो जो असलियत और हकीकत है वो मैं आपको आज बताना चाहता हूँ। विचार क्या हैं, कल्पनाएं क्या हैं? ये भवसागर है। भवसागर कोई पानी का सागर नहीं जिसको तुमने पार करना है। अच्छे ख्याल, नेक ख्याल, भलाई के ख्याल, इंसानियत के ख्याल, मानवता के ख्याल आपके भवसागर को सुखमय बना देंगे। अगर तुम्हारे ख्याल नेक नहीं है, द्वेष में है, नफरत में है, मेरे तेरे में है, तो फिर तुम्हारा भवसागर बहुत गंदा हो जाएगा। विचारों के दरिया से पार जाने के लिए ना नेकी है ना बदी है, तुम इनसे ऊपर चले जाते हो। क्या नानक तेरे पाने सर्वत का भला, ये है भवसागर से पार जाने का ख्याल। नहीं ब्रह्म माया कहे द्वंद मुझे को, नहीं ब्रह्म माया कहे द्वंद मुझे को, न उलझा सका कर्म का फंद मुझको। जितना भी हम कर्म करते हैं मन और बुद्धि के अधीन होकर कर्म करते हैं। जब मन ही नहीं रहा, मन भी आपने सतगुरु को दे दिया। गुरुवाणी कहती है मन को बेचे सतगुरु पास, तिस सेवक के कारज रास। इसलिए मेरे दाता ने कहा मैं चेतन का बुलबुला हूं। और जब बुलबुले को अपने घर का पता लग गया और घर को अपने बुलबुले का पता लग गया, बाप को बेटे का पता लग गया कि बेटा आ गया, बेटे को विश्वास हो गया कि मैं पिता की गोद में चला गया, तो मुझे बताओ उसको कुछ मांगने की जरूरत है? मानवता मंदिर की स्थापना सन 1962 विच परम संत परम दयाल पंडित फकीर चंद जी महाराज की रहनुमाई हेठ हुई। आप जी का जन्म 1886 ईस्वी विच होया। 1905 ईस्वी विच आप जी नू अध्यात्मक अनुभूति हुई, जिस कारण आप महर्षि शिवरत लाल बर्मन MA LLD दाता दयाल जी दे शरण विच पहुंचे, जो कि बाबा सावन सिंह जी महाराज दे गुरु पाई सन। महर्षि शिवरत लाल जी महाराज दाता दयाल जी ने परम दयाल पंडित फकीर चंद जी महाराज नू आख्या कि सत संगियां दे रूप विच तेनू प्रभु दे दर्शन होंगे। उन्होंने कहा कि धार्मिक खेतर विच एक नवी खोज करके जाएं।
परम संत परम दयाल जी वैज्ञानिक सोच दे मालक सन अते उन्हां ने संसार नूं मनुख बनन दी ही खोज अते प्रेरणा दित्ती। अज भी देश ही नहीं बल्कि विदेश विच भी उन्हां दी सिख्यावां अते उपदेशां दी व्याख्यावां मानवता दी भलाई लई कीतियां जांदियां हन। अजकल मानवता मंदिर श्री दयाल कमल जी महाराज की रहनुमाई हेठ खूब फल फूल रहा है। आदमी नू दुखां तो दूर ले जाना अते शांतिपूर्ण जीवन बतीत करना मानवता मंदिर दा मुख उद्देश है। आने वाली नौजवान पीढ़ी नू सिख्यावां दे नाल नाल धार्मिक संस्कार देन अते चरित्रवान बनाउन लई इत्थे एक शिशु स्कूल भी चलाया जा रहा है। इस दी शुरुआत 1969 विच हुई सी। मानवता नू समर्पित एक फ्री होम्योपैथिक डिस्पेंसरी भी इत्थे चलाई जा रही है जिस विच मुफ्त दवाइयां अते डाक्टरां दियां मुफ्त सेवावां जनता नू प्राप्त हन। मानवता मंदिर तो रेगुलर बेसिस ते एक पत्रिका भी कड्डी जा रही है जिसका नाम मानव मंदिर है। इस तो लोग बड़े ही प्यार अते सत्कार नाल पढ़ते हैं। इस पत्रिका दे राही गुरु महाराज दियां शिक्षावां हुण जन जन तक पहुँच रही हैं। इस तो अलावा इत्थे एक लाइब्रेरी भी चल रही है जिसका नाम है परम दयाल फकीर लाइब्रेरी। गरीब अते लोड़वंद परिवारां नू मानवता मंदिर वल्लों समय समय ते आर्थिक सहायता भी दित्ती जांदी है। सत्संग सम्मेलन विच देश विदेश तो आए लोकां ने वड्डी गिनती विच इत्थे शिरकत कीती। आए हुए विद्वाना महापुरखा अते आचार्य गणा ने अंधविश्वास अते धार्मिक कुरीतियां नू छड़ के सदाचार विचारपूर्ण नागरिक बनन दे उपदेश दित्ते। परम संत परम दयाल फकीर चंद जी महाराज जी वल्लों चलाई गई ये परंपरा दे रूप दे विच अज मानवता मंदिर दे विच आचार्यगण ट्रस्टी सत्संगियां दी हाज दे विच ओ अमृत रूपी वर्षा जो है हर साल दी तरह इत्थे हो रही जा रही है। मैनू उम्मीद है कि फकीर जी दी ओ तालीम मनुष्य बनो जिस दा उन्होंने बीड़ा उठाया सी और मनुष्य नू ठीक जीन दा रस्ता दस्या सी अपने जीवन दे विच जो वक्ख-वक्ख कुरीतियां ने वक्ख-वक्ख कमियां ने उन्हां नू आप दूर करन दे वास्ते उन्हां ने उपदेश दित्ता सी। उस नू अगे चलदिया होया साडे मौके ते जो आचार्यगण हन जो गुरु महाराज कमल जी दी अध्यक्षता दे विच जो है ਉਹ ਤਲੀ ਮਲੁਸ਼ ਬਣੋ ਅੱਗੇ ਵੱਧਦੀ ਫੁੱਲਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਲੀਮ 'ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਸਮਾਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਿਰਜਣ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਹ ਧਰਤੀ ਗੁਰੂਆਂ ਪੀਰਾਂ ਫਕੀਰਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਐਸੀ ਵਿਸਾਖੀ ਵੀ ਆਈ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕੁਚਲੇ ਹੋਏ ਦਬੇ ਹੋਏ ਮਜ਼ਲੂਮਾਂ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਵਾਸਤੇ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਸਾਜਨਾ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਧਰਤੀ ਸੰਤਾਂ ਫਕੀਰਾਂ ਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਐਸੇ ਸੰਤ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ 'ਚ ਹੋਏ ਪੰਡਿਤ ਫਕੀਰ ਚੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਥਾਨ ਬਣਿਆ ਮਾਨਵਤਾ ਮੰਦਿਰ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਪਰਵ ਬੜੇ ਉਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਪੰਡਿਤ ਫਕੀਰ ਚੰਦ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਸੰਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਪੂਰੀ ਮਨੁੱਖਤਾ ਨੂੰ ਮਨੁੱਖ ਬਣਨ ਦਾ। ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਵੀ ਬਣੀਏ ਜੇਕਰ ਮਨੁੱਖ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਯਾਤਰਾ ਅਧੂਰੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਬੜਾ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਫਲ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਔਰ ਚੰਗੀਆਂ ਸਿੱਖਿਆਵਾਂ ਚੰਗਾ ਗਿਆਨ ਪੰਡਿਤ ਫਕੀਰ ਚੰਦ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਪੂਰੇ ਸੰਸਾਰ ਨੂੰ ਵੰਡਦੇ ਰਹੇ। ਮੇਰੇ ਸਰਦੇ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਪਰਮ ਦਿਆਲ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਮਾਨਵਤਾ ਮੰਦਿਰ ਕਾ ਸਥਾਪਨਾ ਇਸ ਉਦੇਸ਼ ਸੇ ਕੀਆ ਕਿ ਮਾਨਵ ਮਨੁਸ਼ ਸ਼ੁੱਧ ਰੂਪ ਸੇ ਮਨੁਸ਼ ਬਨੇ ਔਰ ਜੀਵੋਂ ਕਾ ਕਲਿਆਣ ਹੋ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ सच्चाई ईमानदारी और नियत को शुद्ध रख करके और अपनी गाढ़े कमाई पसीने की कमाई से अपना परिवार चलाते हुए सारे
गृहस्थ जीवन में सुरत शब्द का साधन करते हुए लोक बनाते हुए परलोक भी बनाने का उन्होंने ये हमें संदेश भेजा है। ये मानवता मंदिर मेरे सतगुरु परमदयाल जी महाराज ने अपनी जिंदगी दे 95 साल दी एक लंबी जिंदगी और अनुभव दे करन तो बाद इंसान किस तरह अपनी जिंदगी नू सुखमय बना सकता है और किस तरह इस देश की तरक्की हो सकती है और क्या संतान किस तरह पैदा होनी चाहिए है वो सारे भेद उन्होंने अपनी बाणी विच सानू दिते। मैं उन्हां दी सेवा इस मंदिर की सेवा 1998 तो कर रहा हाँ। मैं उन्हां दी शिक्षा जिहड़ी मैनू अपने जीवन विच उतारन दा मौका मिलिया उस बाणी उत्ते चलदे होए उन्हां दे आदेश दा पालन करदे होए जो मैं समझिया कि जब तक घरां विच शांति नहीं है जब तक परिवार विच शांति नहीं है या आपस विच प्रेम नहीं है जात पात दा झगड़ा ये पार्टियां दे झगड़े किसी भी देश नूं तरक्की नहीं कर दे सकते। इस करके उन्होंने 1962 विच इस मानवता मंदिर दे ऊंचे मंदिर दे उत्ते एक मानवता दा झंडा लहराया उसी दे चोले नूं मैं पहन के अज तुहाडे सामने प्रार्थना करदा हाँ कि आओ असी एक मानव बन के इंसान बन के ये सब झगड़े भुल के क्योंकि जीवन बड़ा थोड़ा है कोई पता नहीं कितने साल जिएगा कितने साल नहीं जिएगा असी इन्हां झगड़ियां च पै के इस बहुमुल्ले समय नूं इस बहुमुल्ले जीवन नूं बर्बाद ना करिए। सारे धर्मां दे लोग इकट्ठे हो के एक मानवता दा झंडा उठा लैण ते मेरा देश मेरा सारा संसार सुखमय जीवन बतीत कर सकता है। हजूर ने फरमाया ए बंदिया तू कुछ ना कर तैनू राम नाम जपण च इन्ना लाभ नहीं होना तेरे लिए सब तो बड़ा काम की है कि तू अपनी नीयत नू साफ रख और अपना कर्म शुद्ध कर क्योंकि कर्म का ही फैसला होना है और कर्म ने ही तेरे जीवन नू सिद्धांत नू तेरे कर्म ने ही तेरी जिंदगी नू बनाने विच तेरी सहायता करनी है। अगर कोई सब तो बड़ी पूजा मालिक दी है तो वो इंसान इंसान की सेवा करे अपने माँ बाप की सेवा करे अपने बच्चों नू अच्छी शिक्षा देवे अपने पड़ोसियों नाल अपने परिवार के सदस्यों नाल अपने देश के सदस्यों नाल प्रेम भाव रखे तो मेरे देश में एक स्वर्ग आ सकता है। विश्वव्यापी सत्य है कि मनुष्य के अंदर वो परमात्मा है मनुष्य के अंदर हर मनुष्य में वो परमात्मा है और इसीलिए इसका नाम मानव धर्म रखा है। इसलिए उन्होंने बताया कि मनुष्य के अंदर हर मनुष्य में और मनुष्य को ज्ञान नहीं ये तकरीब इसलिए उन्होंने ये बताया कि जो कुछ बताया अभी कि आप में शक्ति है आप सोचोगे वैसे हो जाएगा जैसे चाहोगे वैसे हो जाएगा आपके विचार में ज़बरदस्त शक्ति है और इसका ज्ञान नहीं है किसी को भी। तो आज के दिन ये था अंधविश्वास को दूर करके सब मनुष्य एक है ये विश्व धर्म है उनका पूरी दुनिया के आदमी को जो बात करी है पंडित फकीर सिंह जी ने वो पूरी दुनिया के आदमी के लिए है तो ये जो छोटी चीज़ नहीं है उनने आज का जो इसकी जगह बनाई कि अभी कोई स्थान होना चाहिए ताकि इस जगह से कायम रह सके पूछ सकें लोग। अब जब मैं जाता हूँ तो लोगों को बताता हूँ भाई ये बात पूछनी है तो मानव मंदिर पूछ लेना क्यों पंडित फकीर सिंह पुस्तक मिलेंगी साहित्य मिलेगा और आपको ज्ञान मिल जाएगा। तो ये जो मंदिर है ये दुनिया के अंदर अलग टाइप का है। क्या अलग टाइप का है उनने यूनिवर्सल ट्रूथ बताई है इसके अंदर कि सच्चाई ये है। तो मनुष्य को बताया कि तेरे विचार में बड़ी शक्ति है आपके ख्याल में शक्ति है अपने ख्याल को चेंज कर लो नेगेटिव से पॉजिटिव बना लो शिव संकल्प मस्तु ऐ मनुष्य सुंदर सुंदर सोच तेरी दुनिया सुंदर बढ़ जाएगी। और इस बात का ज्ञान है पूरा भारत देश नहीं पूरी दुनिया के लोगों को ज्ञान है। जे मैं भूल बगारियो ना कर मैला चित सहब गौरा लोड़िए नफर बगाड़े नित पई परापत मानुख दहरिया गोविंद मिलन किए तेरी बरिया अबर काज तेरे किते न काम मिल साध संगत पाज के बल नाम। प्यारी सन्मान योग प्यारी साध संग जी कितने खुशकिस्मत भागा वाले हो जो विसाखी दे दिहाड़े तुसी मानवता मंदिर च बैठे हो। मानवता मंदिर दी जो हवा है वो भी किसे कीमत ते नहीं मिलती। मानवता मंदिर दा जो पानी भी पी गया
ਉਹਦੇ ਵੀ ਵੱਡੇ ਭਾਗ ਹਨ। ਮਾਨਵਤਾ ਮੰਦਰ ਦਾ ਜੋ ਰੇਤਾ ਹੈ, ਕਣ ਕਣ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਵਿਸਾਖੀ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ ਤਿਉਹਾਰ 'ਤੇ ਮਾਨਵਤਾ ਮੰਦਰ 'ਚ ਆ ਗਿਆ, ਉਹ ਬਖਸ਼ਿਆ ਬਈ ਆਊਗਾ, ਬਖਸ਼ਿਆ ਬਈ ਆਊ। ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਆਖੇ ਕੋਈ ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ ਤਿਉਹਾਰ 'ਤੇ ਆ ਸਕਦਾ ਮਾਨਵਤਾ ਮੰਦਰ 'ਚ, ਨਾ ਕੋਈ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਆ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਹੇ ਆ ਸਕਦਾ। ਜਿਹਦੇ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਭਾਗ ਜਾਗ ਪੈਣ, ਉਹ ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ ਤਿਉਹਾਰ 'ਤੇ ਆ ਸਕਦਾ। ਅੱਜ ਮਾਨਵਤਾ ਮੰਦਰ ਦੇ ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਪ੍ਰਾਂਗਣ ਦੇ ਵਿੱਚ 54ਵਾਂ ਵਿਸਾਖੀ ਮਹੋਤਸਵ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਵਿਸਾਖੀ ਇੱਕ ਬੜਾ ਹੀ ਪਵਿੱਤਰ ਦਿਨ ਹੈ ਔਰ ਪਰਮਦਿਆਲ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇਸ ਦਿਨ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੰਨ 64 ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਇਸ ਪਵਿੱਤਰ ਅਸਥਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਨਸਾਨ ਬਣੋ ਦਾ ਨਾਰਾ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਕਿ ਜਨਤਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਭਿੰਨ ਭਿੰਨ ਧਰਮਾਂ ਪੰਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੰਡੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਉਹ ਬੀ ਮੈਨ ਦੇ ਨਾਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਇਸ ਮੰਦਰ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਲਗਾਤਾਰ ਜਿਹੜਾ ਸਤਸੰਗ ਦਾ ਕਾਰਜਕ੍ਰਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਔਰ ਵਿਸਾਖੀ ਦੇ 3 ਦਿਨ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਇਹ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸ ਮੰਦਰ 'ਚ ਮਨਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਨਸਾਨ ਬਣੋ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਨੂੰ ਫੈਲਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਹੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦਾ ਨਿਰਮਾਣ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੇ ਕਰਮ ਦੇ ਬੰਧਨ ਤੋਂ ਬਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸਤਸੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਦਾ ਅਤੁੱਟ ਲੰਗਰ ਵੀ ਵਰਤਾਇਆ ਗਿਆ।